किसान आम के पेड़ से सारे आम तोड़कर अकेले ही खा जाता है। फिर भी उसका पेट नहीं भरता। वो गुस्से में बकरी पर चिल्लाने लगता है। बेचारी बकरी डर जाती है। बकरी चुपचाप एक छोटा सा अंगूर का पौधा लगाती है। हर दिन उसे पानी देती है, धूप से बचाती है। कुछ महीनों बाद पौधा बड़ा बेल बन जाता है। उसमें ढेर सारे मीठे अंगूर लग जाते हैं। बकरी सारे अंगूर तोड़कर ट्रॉली में भर देती है। किसान खुशी खुशी अंगूर खाने लगता है, लेकिन बकरी एक कोने में खड़ी रो रही होती है, क्योंकि मेहनत उसकी थी और मजा किसान ले रहा था। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया